तो सबसे पहले तो आप ये समझिए फ्रेंड्स कि डीपीसी और प्लिंथ बीम असल में है क्या, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है और इन्हें क्यों दिया जाता है। तो सबसे पहले अगर हम प्लिंथ बीम की बात करें तो प्लिंथ बीम ग्राउंड लेवल और फिनिश फ्लोर लेवल पर दिए जाते हैं। प्लिंथ बीम आपके सभी कॉलम को इंटरकनेक्टेड करने का काम करता है और पूरे घर के लोड को फाउंडेशन तक इक्वली यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करता है। आसान भाषा में कहूं तो प्लिंथ बीम जो सोइल सेटलमेंट की वजह से दीवारों में क्रैक्स आते हैं उन्हें आने से रोकता है, आपके स्ट्रक्चर को एक सॉलिड स्टेबल बेस देकर। इसीलिए